उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू द अनदर ब्लॉग। आज हम जा रहे हैं गाड़ी की ट्यूनिंग करवाने। तो ट्यूनिंग करवाते हैं, गाड़ी को बाहर निकालते हैं, पहले कपड़ा शपड़ा मारते हैं क्योंकि कल अंधेरी आई हुई थी तो गाड़ी फुल टाइम गंदी हुई है। तो गाड़ी को कपड़ा शपड़ा मारते हैं, बाहर निकालते हैं और फिर चलते हैं मैकेनिक के पास। निकाल ली बाहर। साफ़ सुफ करने का फ़ायदा इतना कोई नहीं है क्योंकि गाड़ी बहुत ज़्यादा गंदी हुई है और इसमें वैसे भी वर्कशॉप जाना है तो वहाँ जाके देखते हैं, साफ़ करनी है यहाँ कर। ये देखें, आप गाड़ी देख सकते हैं कितनी गंदी हुई है अंधेरी की वजह से। चेक करें जी, छत चेक करें। गाड़ी में हम आ गए हैं और अब हम लोग चलते हैं अपनी वर्कशॉप की तरफ। वर्कशॉप चलते हैं, फिर देखते हैं जाके मैकेनिक क्या बोलता है। मैकेनिक जो बोलेगा फिर उसके मुताबिक चलेंगे। तो हम वर्कशॉप पहुंच गए हैं और यहाँ पे फुल टाइम रश लगा पड़ा है। एक सेंट्रो खड़ी है, एक रिबोन है और एक मेरान है। मेरे ख्याल में सेंट्रो का काम अभी हो रहा है। सेंट्रो का काम होता है, उसके बाद हम फिर अपनी सेंट्रो लगाते हैं और फिर पूछते हैं मैकेनिक साहब से क्या मसला है। तो जी गाड़ी हमारे का नंबर आ गया है, गाड़ी हमारी अंदर खड़ी हो गई है और उसका ऑपरेशन जो है वो शुरू हो गया। तो आए आपको दिखाते हैं किस तरह ऑपरेशन हो रहा है उसका बाईपास। इंजन इन्होंने सारा निकाल दिया हुआ है और उसको खोला खुला हुआ है, काम शाम कर रहे हैं। वो आपको दिखाते हैं। उससे पहले आपको दिखाते हैं गाड़ी का जो इंजन निकल गया है ना, उसके बाद गाड़ी की सूरत हाल देखें अंदर से कैसे साफ़ सुथरी चमक रही है ऐसे।